सर्दी खांसी जुकाम हमारा फ्रेंड है, क्योंकि आजकल के जनरेशन को हेल्थ के बारे में तो नॉलेज नहीं है। सबसे पहले बात हम समझते हैं कि बॉडी की नेचुरल डिटॉक्स मेथड, इसको बोलते हैं बॉडी का नेचुरल बॉडी डिटॉक्स मेथड, क्योंकि बॉडी में जब ज़्यादा टॉक्सिन जमा हो जाता है तो वो नेचुरल डिटॉक्स ऑटोमेटिक लगाता है कि जमा हुआ टॉक्सिन है वो बाहर निकाल पाए, फिर से रीजनरेट कर पाए अपने सेल को। क्योंकि अगर तुम फ्यूचर में 100 चीज़ों के ऊपर भटकना नहीं चाहते, वो भी हेल्थ रिगार्डिंग, तो जाके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।